गाइस वेलकम बैक टू माय ब्लॉग चैनल। गाइस जैसे कि आप लोगों को पता है मैं जम्मू कश्मीर में हूँ और गाइस मैं शटरिंग का काम कर रहा हूँ गाइस। और गाइस मैं डेली काम करता हूँ और डेली शाम को एक नया व्लॉग लाता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि आज मैंने कितना काम किया, कैसे किया, आज क्या क्या मुश्किल आया मेरे काम में। और गाइस आप लोग सारे व्लॉग में मुझे बहुत सारा प्यार दिखाते हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है गाइस आज तो हम लोग काम नहीं कर रहे थे, आज आप लोगों को कितना काम हुआ आप नहीं दिखा सकते, दिखा देंगे फिर भी कितना काम कल हम करके रखे थे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो देख लीजिएगा। और गाइस अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए ताकि मैं जब भी रोज़ रोज़ नया नया व्लॉग लाऊं और जो भी काम करता हूं गाइस जो दिखाता हूं सबसे पहले आप तक पहुंचे और रोज़ आप मेरे व्लॉग देख पाए। चले गाइस मैं दिखाता हूँ कितना काम हुआ था कल। आज तो पूरा दिन बारिश हो रहा था इसलिए काम नहीं कर पाए और अभी अभी बारिश बंद हुआ। अभी बादल देखे कैसा, अभी भी बादल छाया हुआ है पूरा, देख रहे हैं। अभी भी पूरा बादल छाया हुआ है फिर भी मैं आया हूँ अभी वीडियो बनाने। चलिए गाइस मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, फिर आज के ब्लॉग को करेंगे ख़त्म। चलिए गाइस दिखाते हैं आपको। हाँ तो गाइस देखिए वैसा ही काम पड़ा है जितना किए थे, इधर से साइड वाइड जो भी बीच बीच में थोड़ा बहुत था। सुबह आए थे, आज सुबह आए थे, इधर जो बीच बीच में था ना वो पूरा मारे, फिर बारिश शुरू हो गया, इसको भी कंप्लीट कर लिया और साइड में साइड कड़ी भी मार दिए। अभी रात हो गया, देखिए क्या शानदार नज़ारा आ रहा है। ये यहाँ का फायर स्टेशन है। बादल देखिए और आसमान कितना प्यारा हो रहा है, देख रहे हैं आप। ये सामने जो है ये बाज़ार है, पुलवामा बाज़ार, पुलवामा। हाँ तो गाइस आप लोगों ने तो देख ही लिया होगा कितना काम किए थे कल और आज। तो गाइस आज के ब्लॉग को चलिए आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कर दीजिए ताकि मैं जब भी रोज़ नया नया ब्लॉग लाऊँ आप तक पहुँचता रहे। और गाइस अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो एक लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट करके जाना गाइस प्लीज़। चलिए गाइस बाय बाय, थैंक यू।